बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर लिसनर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी ये वीडियो बेसिकली उन दोस्त अहबाब के लिए है जो कि कहरोड़ पक्का, लोधना और बहावलपुर में दरियाए सतलुज के किनारे रहते हैं, क्योंकि वो बेचारे आजकल बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि दरियाए सतलुज में जो रेला इस वक्त आ रहा है वो इतनी ज़्यादा तबाहकारियाँ मचाता हुआ आ रहा है कसूर में, पाकपतन में। तो हमारा क्या होगा, हमारे माल मवेशियों का क्या होगा, हमारे जानवरों का क्या होगा, और इसके अलावा हमारी जो फसलें हैं उनका क्या होगा, हमारे घरों का क्या होगा, हमारे बच्चों का क्या होगा, हमारी खुराक का क्या होगा। तो हम इस वीडियो में बेसिकली हमारे जो मुशाहदात हैं हम उनको आपसे शेयर करेंगे, और इस वीडियो का मकसद ना तो किसी को झूठी तसल्ली देना है और ना ही किसी की टेंशन और परेशानी के अंदर इजाफा करना है, बल्कि ये बताना है कि हकीकत क्या है। तो इसमें इस सिलसिले में हम आपसे दो बातें शेयर करेंगे। एक तो ये कि ये पानी हम तक पहुंचता किस तरह है, और दूसरा ये बंद क्यों टूटते हैं। तो पहली बात ये देखें कि हमारे पास जो इस वक्त वीडियो हम देख रहे हैं ये हेड गंडा सिंह है। हेड गंडा सिंह पर देखें पानी की कितनी शिद्दत है और किस ना शिद्दत से ये पानी यहाँ से आ रहा है। इस हेड गंडा सिंह से होता हुआ इसके बाद ये पानी हेड सुलेमान की पहुँचता है। हेड सुलेमान की के बाद हेड इस्लाम, और हेड इस्लाम के बाद हेड सैफन। हेड सैफन बेसिकली मेलसी में है, हेड इस्लाम हासिलपुर में, हेड सुलेमान की ये उकाड़ा में है, और हेड गंडा सिंह ये कसूर में है। तो इनसे होता हुआ हेड सैफन के बाद फिर ये कहरोड़ पक्का, लोधना और बहावलपुर तक पहुंचता है। अब देखें कि हमारे जो दोस्त अहबाब हैं उन्होंने दरिया के अंदर, देखें ये दरिया है, और इस दरिया पर इन्होंने इस दरिया के अंदर ही खुद अपने मकानात बना लिए हैं। जिस तरह कि हमें ये मकान नज़र आ रहा है, ट्यूबवेल बनाया हुआ है, और ये दोस्त अहबाब अपना दरिया के जो इलाका होता है उसी के अंदर ही अपनी बहुत सारी ज़मीनों को ज़ेर काश्त ले आते हैं, जो कि अच्छी बात है। लेकिन जब ये बंद टूटते हैं तो देखें फिर इस शिद्दत के साथ ये पानी हमारे घरों के अंदर आ जाता है, और हमारे घर और जो कुछ भी हमारे घरों के अंदर होता है, कीमती सामान वगैरह, वो सारा का सारा ज़ाया हो जाता है। अब तक तकरीबन हज़ारों मवेशी वो पानी की नज़र हो चुके हैं, और लाखों एकड़ रकबा जो ज़ेर काश था वो सारा का सारा ख़त्म हो चुका है। फसलें ख़त्म हो चुकी हैं, तबाह हो चुकी हैं। देखें ये इलाका सारा का सारा वो है जिसके अंदर फसलें थीं, लेकिन इस वक्त हमें फसलों का नामो निशान नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ क्या है, ये पत्ते नज़र आ रहे हैं हमें, और दूसरी चीज़ें नज़र आ रही हैं। और जबकि ये सारा का सारा जो इलाका है ये वो है जिसके अंदर फसलें थीं, लेकिन ये इस वक्त बिल्कुल चिटियल मैदान बन चुके हैं। और ये देखें घरों के अंदर भी पानी किस तरह यहाँ पर मौजूद है। अल्लाह ताला इन सब की हिफाजत फरमाए। तो दूसरी जो अहम बात है वो ये है कि जो बंद हैं ये किस तरह टूटते हैं। आपको इस तरह मालूम है कि इस वक्त इंडिया से जो पानी छोड़ा गया है उसके तकरीबन कमोबेश वो 2,78,000 क्यूसेक उसके ना बताया जाता है कि इतना वो पानी है। और जाहिर है कि ये जो दरिया हैं ये नहरों की तरह नहीं बहते कि बिल्कुल स्मूथली और ना बिल्कुल जो ना सीधे सीधे, बल्कि दरिया जो हैं ये ना कभी लेफ़्ट कभी राइट हो जाते हैं। जब जैसे ये लेफ़्ट राइट होते हैं तो उस वक़्त इनमें जो पानी का चूँकि ज़्यादा बहाव होता है तो वो पानी का बहाव उस ज़मीन का कटाव करता है। अब जहाँ पर ज़ाहिर है कि हमारे दोस्त अहबाब जब ये अपने इलाकों के अंदर दरिया के बंद को तोड़कर वहाँ से गुज़रगाह बना लेते हैं, और ये 1988 के बाद इस वक्त जो रेला आया है ये बहुत बड़ा रेला है। तो वो जो आरजी बंद जब बांधते हैं तो उस बंद पर जब ये रेला जब ज़्यादा आता है तो वो कटाव होता है, कटाव की वजह से फिर वहाँ से वो बंद टूट कर पानी फिर वो उन आबादियों में चला जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाते हैं। तो हम इन सब के लिए दुआ गो हैं।